सो फ्रेंड्स, एज यू कैन सी, टाटा ने लॉन्च कर दिया है टाटा नेक्सॉन का सीएनजी वेरिएंट, एंड दिस इज़ गोइंग टू बी द इंडियाज़ फर्स्ट टर्बो सीएनजी कार। एंड काफ़ी स्टाइलिश लग रही है। लेट्स गो ओवर क्या क्या इसमें अभी फीचर्स अवेलेबल होंगे। ओके, सो एक पॉज लेके लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज़ दिस सीक्वेंशियल एलईडी डीआरएल टेल लैम्प विद वेलकम एंड गुड बाय साइन। सो ये फ़ीचर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ टॉप मॉडल में ही अवेलेबल होगा। एंड जो ये वीडियो है, फीचर वीडियो फॉर दिस टाटा नेक्सॉन सीएनजी, इसमें जो भी फीचर्स दिखाए हैं आई एम एक्सपेक्टिंग ये सब टॉप वेरिएंट में ही अवेलेबल होंगे। सो काफ़ी स्टाइलिश लगी ये देखने में। एंड फ्रंट लुक की एक बार बात करें तो जो आपके इंडिकेटर्स हैं वो भी सीक्वेंशियल इंडिकेटर्स होंगे। एंड ये डीआरएल्स ही आपका टर्न इंडिकेटर्स का भी फंक्शन करेंगे। एंड जो आपके हेडलैम्प्स है, इवन दोज आर गोइंग टू बी एलईडी प्रोजेक्टर्स। और आगे देखते हैं क्या क्या इसमें फ़ीचर्स हैं। काफ़ी स्टाइलिश लग रही है। ऑटो फोल्डिंग मिरर्स, R16 अलॉय व्हील्स आपको मिल रहे हैं सेम जो कि पेट्रोल वेरिएंट में आ रहे थे। कनेक्टेड टेल लैम्प्स मिल रहे हैं आपको इसमें। एंड ट्विन सिलेंडर वाली टेक्नोलॉजी अगेन फॉर सीएनजी, लाइक दे आर डूइंग इट इन अदर सीएनजी कार्स। काफ़ी रेवोल्यूशनरी है ये, क्योंकि इसमें आपको बूट स्पेस भी मिल जाता है। एंड आपकी स्टेफनी जो है दैट गोज़ बिलो द बूट स्पेस। एयर प्योरीफायर आपको इसमें मिल रहा है। टू स्पोक स्टेयरिंग व्हील विद illuminated टाटा लोगो। एंड व्हाट एल्स, 360 सराउंड व्यू मिल रहा है आपको। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, एंड इसमें TPMS भी होगा टॉप वेरिएंट में डेफिनेटली। एंड इवन आपका जो एंड्रॉयड ऑटो नेविगेशन होता है वो भी आपका इसमें डेफिनेटली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में अवेलेबल होगा। वेंटिलेटेड फ्रंट सीट्स आपको मिल रही है इसमें। वायरलेस चार्जर अवेलेबल है। जो आपका गियर बॉक्स है दैट इज़ ऑल्सो 6 स्पीड, जैसे कि आप देख सकते हैं। स्टार्ट स्टॉप बटन मिल रहा है आपको। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, 26.03 सेंटीमीटर का स्क्रीन साइज। एंड इसमें एंड्रॉयड ऑटो या एप्पल कार प्ले बोथ विल बी वायरलेस। ऑटोमेटिक एसी भी आपको मिल रहा है एज यू कैन सी। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है, पैनोरामिक सनरूफ। एज ऑफ नाउ नेक्सॉन वाज गेटिंग नॉर्मल सनरूफ, but now they have started offering panoramic sunroof, and I'm expecting future में ये आपका पेट्रोल एंड डीजल वेरिएंट्स में भी अवेलेबल होगा। 60-40 रियर सीट स्प्लिट एंड काफ़ी यूजेबल बूट स्पेस। एंड yes, this is one of इंडियाज़ मोस्ट पावरफुल SUV CNG। 100 PS पावर, 170 Nm का टॉर्क मिल रहा है। काफ़ी स्टाइलिश लग रही है देखने में। एंड प्राइसिंग की बात करें तो काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइसिंग रखी है। 8.99 लैक्स का एक शोरूम प्राइस फॉर द बेस वेरिएंट विद द CNG। एंड ये आपको टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट्स में भी अवेलेबल होगी। एक एडवांटेज यहाँ टाटा के पास क्या रहता है एज़ कम्पेयर टू मारुति के कुछ सिलेक्टेड वेरिएंट्स में ही CNG मॉडल आता है, वेयर एज फॉर टाटा नेक्सॉन यू गेट इट अक्रॉस डिफरेंट वेरिएंट्स। सो बेस्ड ऑन योर नीड्स, आपको क्या फीचर्स चाहिए, यू कैन ऑप्ट इन फॉर द CNG वेरिएंट अकॉर्डिंग टू दैट। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो गाइज। आप कमेंट्स में ऐड करें आपको कैसी लगी ये टाटा नेक्सॉन CNG। इज़ इट अ वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट। एंड आपको फर्दर इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस है तो फील फ्री टू ऐड योर कमेंट्स ऑन दैट। आई विल ट्राई टू आंसर देम इन द अपकमिंग वीडियोज़।